वायुसेनार राफेल युद्ध विमान उड़ाई इतिहास रचिछन्ति राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। राफेल उड़ाण करिबारे देशर प्रथम राष्ट्रपति भाबे से एही इतिहास रचिछन्ति। ऑपरेशन सिंधुरे पाकिस्तान को धूली चटाइथिबा ही सुपर फाइटर जेट रो से उड़ाण करिछन्ति। एथिपई वायुवीरंक यूनिफॉर्म पिंधि हरियाणार अंबाला वायु स्टेशन में पहुंची राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। सेठारे वायुसेना मुख्य मार्शल अमरप्रीत सिंह तांको स्वागत करथिले। एपरिकी वायुसेनार कर्मचारी माने तांको गार्ड ऑफ ऑनर प्रदान करिबा परे से लड़ुआ विमान राफेल बसी निज उड़ाणर अभिज्ञता साउंटिछन्ते। तीनी सशस्त्र बाहिनीर मुख्य राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू एहा पूर्वरु 2023 मसिया 8 एप्रिल ले आसामर तेजपुर वायु स्टेशन ने सुखोई लड़ुआ विमान उड़ाइथिले एवं आज राफेल उड़ान करिबारे से तृतीय राष्ट्रपति पालटिछन्ति। कारण तांको आगुरु पूर्वतन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम एवं प्रतिभा पाटिल मध्य युद्ध विमान सुखोई को उड़ाइथिले। ब्यूरो रिपोर्ट खबर ओडिशा।